वॉर मोड, वॉर मोड। हेलो मैडम, हेलो, आप यहाँ हर बार आती हैं? और आपके कपड़े कहाँ हैं? इतनी गरीब हो आप? Holy Jesus! अरे बाप रे, तबाही मचने वाली है। ये बम्बों की बरसात करनी पड़ेगी फ्रेंड्स। 1 and 2 and 3 and जाओ धप्पा करो उन्हें जाके प्लीज मत। अरे द सरप्राइज मिल गया फ्रेंड्स। हेलो फ्रेंड। माँ की चूत। सर सॉरी, मुझे आके धप्पा करना पड़ा आपको। थोड़े से मामला पानी दो जरा इधर के। क्या आपके पास? अरे यू भी दे दो, बढ़िया है। ये डबल वाली ठीक है यार, थोड़ी सी ये ना थोड़ा सही सरप्राइज मारती है। मैं इसे थोड़ा ऊपर को कर लूँ। यस अब ठीक है। हाँ भाई आ जाओ भाई। कौन है? मुझे थोड़ा डर सा लग रहा है। इसे गेट को थोड़ा बंद करो और यहाँ थोड़ा और लूट लो। आम के है यो दे दे। डबल बम्बी बम। ओए बारिश हो रही है, ओए बारिश का मौसम है। थोड़े बम ले लो, फ्री से बम ले लो। अरे ये भी ले लो। कोई मर जाओ यार। कहाँ मर रहे हो? बम्बों के ऊपर गिरो ना। अरे सर क्या लगा था? मैंने बुलाया आपको मेरे घर पे हैं? ऐसी खिड़कियों से कूद रहे हो पागलों की तरह। ऐसा ना करो भाई। आओ थोड़े मजे करें। ओए आओ थोड़े मजे करें। भाई क्या जगह है ये? बंदे कहाँ हैं? और मैं कहाँ ओपन में क्यों घूम रहा हूँ मैं? ऐसा मैं कैसा चौड़ा सा हो रहा हूँ सबके सामने? अरे कहाँ हो तुम लोग? इस घर में कोई है? मैं आ जाऊँ? थैंक यू। पार्टी वार्टी कहाँ हो रही है? अरे गेट कैसे बंद से पड़े हैं? अरे पार्टी कहाँ हो रही है फ्रेंड्स? अरे वो ग्रीन में बरसा दिए भाई। अरे ग्रीन में बरसा दिए। मैं आ रहा हूँ। ओ ग्रीन। अरे मरेगा ये अकेला मरेगा। मुझे ऐसा फीलिंग से आ रही है थोड़ी गंदी सी। अरे मार दिए भाई। अरे ग्रीन प्रो भाई तू मेरे पास रह, ठीक है? हम दोनों साथ में इनकी भसड़ मचाएंगे गंदे वाली। ला थोड़ा सा इधर दे मार। और कहाँ मारन लग रहा है? मैं हूँ कति डरन को मरन को हो रहा मेरे को देख के। तो आजा लूट लेने चलेंगे। आजा साथ में। तू आज से मेरा पक्का दोस्त। अबे पक्के दोस्त के ऐसी की तैसी तेरी। रुक जा भाई, सॉरी यार। अरे रुक जा, ओपन में पा लिया। तू तो कति चेपी होगा मेरे। उधर को कहाँ भाग रहा है? मैं आ रहा हूँ तेरे पास घपेड़ू मल। कितने आदमी थे सरदार? 2 आदमी थे। ओ तेरी, ये दीवारों में से कैसे मार देते हैं यार ये लोग। मैं गया। सुन भाई देख, जब मैं दीवार के पीछे होता हूँ तब मत मारा करो मुझे। ये गेम भी कमाल है। अरे यार रिवॉल्वर सी कहाँ दे दी, कट्टे वट्टे बन गया मैं तो यहाँ का काउबॉय। अरे के तबाही सी मचा रखी है तुमने। ओ भाई मैं बहुत गलत जगह कूद रहा हूँ। ये तबाही सी मचा देंगे मेरे अंदर। आया मैं। अरे अकेले मत खेलो रे, मैं भी आ रहा हूँ। तुम तो कति पटाख। अरे ये क्या हो रहा है इतनी भी लैग में? तो भाई कति मजाक सा बना दिया है गेम का। तो कहाँ था वो? यहीं तो था। सारे पार्टी वाले बंदे कहाँ गए? ऐसा खत्म मत करो भाई पार्टी वार्टी है। मैं भी हूँ यहाँ। कहाँ ऊपर है? कहाँ ऊपर? अरे वो ब्लूम पहली से तेरी ऐसी। nope और तेरी यार मैं बहुत बुरा हूँ यार। मेरे को ये कट्टा मत दिया करो भाई। और अरे क्या हो रहा है भाई? मैं नहीं देख सकता इसे। बहुत खतरनाक, पता नहीं क्या हो रहा था। ये मेरी टीम इतनी मरण क्यों लग रही है? मेरे भी 3 ही किल्स हैं वैसे तो। मैं आ रहा हूँ मेरे दोस्तों, चिंता ना करो तुम। मैं ये संतरी के पास ही गिर जाऊँ। वो संतरी। अरे घने सारे आदमी गिरे हैं यहाँ, थोड़ा ध्यान से। ये इतनी लैग क्यों कर रही है गेम यार? व्हाट इज? अरे कौन मार रहा मुझे पीछे से? क्या सोचा था? तेरी बरसा दूँ सारे तेरे अंदर ही। अरे दोनों टीम वाले गए मेरे। रुक जाओ भाइयों, आ रहा हूँ मैं। चमकीली सी शॉटगन आ गई मेरे पास। तबाही मचा देंगे कति। आ रहा हूँ बस, मैं आ रहा हूँ। 10-12 बंदे तो ना आए ना कभी यहाँ बसड़ मच जाए मेरे अंदर ही। बंदे कहाँ हैं ये सारे? हैं तुम कहाँ मजे से लेने लग रहे हो सारे के सारे? कहाँ हो रही है पार्टी? हो को भी कर दो फ्रेंड्स। अरे को भी कर दो फ्रेंड्स। अरे नहीं लगेगा उसे, बहुत दूर है।
इतनी दूर से हम भी काहे। अरे एक और है, एक और ट्राई मार लो फ्रेंड्स, एक और ट्राई मार लो फ्रेंड्स। बहुत देर दूर था। और भाई आ गया तू, पेल उसे, पेल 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 पेल। मर गया? अरे मरा नहीं तेरी, मैं नहीं छोड़ता भाई। अरे सॉरी भाई साहब, अरे सॉरी। तेरी ऐसी की तैसी रिलोड तो करने देता। और यहाँ तो पूरी टीम वाले कति, तुम तो यहाँ चारों के चारों जंगल में। अरे यार किल भी नहीं मिली मुझे, सो सैड। ये पेड़ों के पीछे कहाँ छुपन छुपाई खेलने लग रहे हैं। ये कॉम्बिनेशन मुझे सबसे सही लगता है भाई, डबल और ये। ओए मार दिया मैंने उसे, वो बेचारा रिवाइव नहीं कर पाया। हेलो फ्रेंड्स, चाय पिला दो। अरे ज़्यादा ही तबाही सी मच रही है यार, मैं गलत जगह क्यों उतरता हूँ हमेशा। कहाँ है ये बसड़ मचाने वाले बंदे? कति तबाही सी पेल रखी है। मैं भी आ रहा हूँ भाई, साथ में खेल लेंगे। साथ में नहीं खेलने दिया मुझे। ओके ओम ले रहा है तो 15x स्कोप के साथ। कहाँ जाए के देखेगा, छोटा सा तो सर्कल ही है। योर टीम लॉस द लीड। अरे उसकी तो आदत है, हमें कोई बात नहीं। कुछ और नया बताओ यार, व्हाट प्लीज। ओए होए लाल लाल से रंग दिख रहे हैं, वहीं जाऊं मैं तो। लूट लूट लूटेंगे। ये येलो वाला अकेले लूट के भाग रहा है, रुक जावे, मेरे को भी दे दे कुछ हैं। मतलब लूट देख ही नहीं, चिपक गए यहाँ आगे। उधर भाग रहा है, उधर भाग रहा है। ये डरामो ने मेरा साथ दे दिया भाई आज तो। और भाई साहब क्या हालचाल? हेलो हेलो बरी, व्हाट्स अप? मैं बेटा तुझे नहीं मारूंगा। 15 सेकंड और उसके बाद दूसरा प्लेन चला जाएगा, तू नहीं आ पाएगा, मर रहा है ऐसे ही। और क्या यार, मैं क्रेट के पीछे था। सैड लाइफ ब्रो। यार पबजी प्लीज यार, ये सब ड्रामा मत करो यार। दीवारों के पीछे होते हैं बंदे, फिर भी मार देते हैं। I mean, क्रेट के पीछे था मैं तो, क्या क्रेट के अंदर से बंदूकें पार कर दोगे यार तुम? कुछ भी मजाक चल रहा है मतलब। ओए हरे, आ गया मैं तेरे पास ही उतर रहा हूँ। कभी मर मत जाइयो, कभी तू मर जाए यार फिर मेरे। अच्छा ब्लू भी उतर रहा है, बहुत बढ़िया। हम साथी 8 हैं जन्मों के साथी। अरे हमारा ऑरेंज मर गया, तुम कहाँ भाग रहे हो? घरों में छुपन को हो रहे हैं, ऑरेंज मरने हैं। फेंको बम्बों को, बरसा दो बस, कहीं ना कहीं कोई तो मरेगा। तबाही मच गई। मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, डोंट वरी। मैं ना आ रहा, भाड़ में जाओ तुम लोग। मैं ना आ रहा, दो है वहाँ। ओ येलो, ओ येलो, सुन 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 सुन। अरे आइटम कहाँ छुपन को हो रहा तू यार, मदद कर थोड़ी। इसकी डेड यार, येलो ने धोखा दे दिया, छुपन को हो गया, मैं बाथरूम में भाग गया। अरे मेरी सारी टीम मरी मरी सी क्यों है? हैं भाई कुछ कर लो यार, तुम जाके मर जाओ बस, और कोई काम ही ना है। मैं भी वही कर रहा हूँ वैसे। हमारी टीम कमजोर है, हमारी मम्मी ने हमें कॉम्प्लेन नहीं पे। जिंदगी ने जिंदगी भर गम दिए। ओ भाई मेरी गेम अभी क्रैश हो गई थी, तेरी भी हुई थी क्या? भाग क्यों रहा है? इसकी ऐसी की तैसी। अरे पैराडाइज रिसोर्ट जा रहे हैं हम, मैंने सुना वहाँ के होटल बड़े सस्ते हैं। इतनी शांति क्यों है भाई? सारे लोग कहाँ जा रहे हैं? ओहो कुछ ज्यादा ही भीड़ भड़ाका है फ्रेंड्स। ओ डर गया था मैं यार। हाँ थैंक यू, बचा मुझे, बचा मुझे। अबे तेरी, तू मेरा टीममेट नहीं है? ओ ये भाई ऐसे जगह मत बदलो यार, मेरे को क्यों मार रहा है? तेरी जंप, यस। ओ नहीं नहीं फ्रेंड्स, नहीं ऐसा मत करो, ऐसा मत करो प्लीज। तू मर बेटा, मर प्लीज, मर जा प्लीज, मर जा। बम, ओ माय गॉड, ओ बचा, ओए ओ येलो बचा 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 बचा। थैंक यू। हैया, आउच। मार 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 मार, मचा दे बसड़ मचा दे। आ रहे हैं वो, आ रहे हैं, हमारे लिए आ रहे हैं। ओ तेरी, डर लग रहा है। ओ येलो मेरे साथ ही रहियो भाई।
अरे येलो की कर रहा तू यहाँ पट्टी सी बांधने लग रहा है बचा। वो क्या हो रहा है तबाही। प्लीज मेरे को कोई मारना मत। हाँ ठीक है बचा लिया तेरे को येलो मैंने। यार ये घटिया है S12 के। मैं जा रहा हूँ। मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं जा रहा हूँ बस ऐसी की तैसी। ऐसी की तैसी। मैं नहीं डरता किसी से। नहीं मैं डरता हूँ किसी से, सॉरी यार। एक ही घर में कितने जने पार्टी करेंगे, एक को मजे लेने दो। ये भी बेचारा मर गया येलो। इतनी दूर से शॉटगन मार रहा है गधेड़े। मेरे पास एक आइडिया है, मैं काबूम करता हूं उसका। यहां से काबूम करा जाएगा फ्रेंड्स। टेक दैट बिच। मरोगे। हा कहा था। मैच भी फिनिश हो गया, बड़ी गलती बात है। मैं आ रहा हूं फ्रेंड्स। अब तो मरेंगे ही नहीं। अब तो मर तेरा थोपड़ा फोड़ दूंगा। कति परेशान। ओ बॉय चली कर दिया मैंने उसका थोपड़ा।